जब तक ज़िंदगी है तभी तक दर्द और तकलीफ़ें प्रॉब्लम्स होती है। ऐसे ज़िंदगी के बाद जब मौत आती है तो फिर हर चीज़ कुछ नहीं, नथिंग एल्स। सो हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और दर्द की बात कर रहे थे तो एक और दर्द मेरे साथ हाल फिलहाल में हुआ है और जिसका डिटेल मैं आपको बता रहा हूँ क्या है वो। एक्चुअली ना चैन में थोड़ा सा खर टाइप का आवाज़ आ रहा है और ये आवाज़ आज से नहीं लगभग बहुत पहले से ही आ रहा था। मैंने कभी चैन टाइट करवा लेता था, कभी कभी चैन स्प्रे मरवा लेता था, उसके बाद चैन का जो नॉइज़ है वो थोड़ा कम हो जाता था। लेकिन इस बार मैंने ये चीज़ एब्जॉर्ब किया है कि भाई कुछ तो प्रॉब्लम है शायद। ऐसे ल्यूब करवाएं उस वक्त ठीक हो जाता है, कुछ दिन बाद फिर हो जाता है। तो मुझे ऐसा लग रहा है ना भाई कि कुछ प्रॉब्लम है, क्योंकि इस टाइम ना आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रहा है। ऐसे मैं एक क्लिप शेयर कर दूंगा, अभी आप लोग देख लेना कि कितना ज़्यादा आवाज़ आ रहा है। और उसके बाद हम लोग चलते हैं छोटू के पास जहाँ पे मैं रिपेयरिंग करवाता हूँ बाइक का, और उसके बाद देखते क्या प्रॉब्लम है और इस प्रॉब्लम का आज समाधान करवाएंगे भाई। तो पहले आप लोग देख लो कि कैसा वो नॉइज़ आ रहा है। गाइस अभी काम करवाने के बाद ना अब मुझे लग रहा है कि वो प्रॉब्लम अब सॉर्ट आउट हो चुका है। ठीक है, तो अभी मैं अभी नीचे करूंगा फ़ोन को और उसके बाद आप लोग ना एक बार देखना नॉइज़ आ रहा है कि नहीं आ रहा है। मुझे तो ऐसा नहीं आ रहा है, लेकिन आप लोग बताना भाई। मैं बैक कैमरा करता हूँ और अल्ट्रा वाइड मैंने किया, मैं नीचे कर रहा हूँ। बताना भाई आ रहा है कि नहीं आ रहा है कॉमेंट में। क्लच दबाओ, क्लच। तो मेनली गाइस जो फ्रंट वाला चैन स्पॉकेट है ना, छोटा वाला, उसका जो टीथ होता है वो 13 टीथ होता है, यानी कि 13 दांतों वाला। उसमें से ना एक दांत थोड़ा सा यार कटा हुआ था एक साइड से, तो हमारे छोटे भाई ने क्या किया, उसको एक साइड से पलट के उल्टा करके ऐसे लगा दिया। अब जाकर मैंने अभी टेस्ट ड्राइव लिया है और अभी मुझे कोई ऐसा प्रॉब्लम, कोई भी नॉइज़ नहीं आ रहा है। ठीक है। Later that same evening. गाइज अभी रात हो चुका है और मैं अभी फिर से फोकस किया हूँ भाई इस पे। तो जो मेरा चैन स्प्रॉकेट है फ्रंट वाला, दिन में ठीक हुआ था, जब उसने पलट कर लगा दिया तो थोड़ा सा ठीक हो गया था, लेकिन अभी फिर से भाई बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। मैं आपको एक बार अभी सुना देता हूँ नीचे करके मोबाइल। तो थोड़ा सा अगर स्पीड रहता है और जैसे मैं क्लच को दबाता हूँ उसके बाद ना वो बहुत ज़्यादा आवाज़ करने लग रहा है। तो वो प्रॉब्लम अभी भी सॉल्व नहीं हुआ है भाई। फिर से लेकर चलेंगे इसको और देखेंगे कैसे ये सॉल्व होगा। तो जैसा होता मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में अपडेट कर दूंगा भाई इसके बारे में। अभी भाई आवाज़ सुनना आप लोग। तो ये खरखर वाला साउंड यार ख़त्म ही नहीं हो रहा है भाई, पता नहीं कैसे ये ख़त्म होगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए राइड हार्ड एंड राइड सेफ, बाय बाय।